यहाँ से क्या चले जाए यहाँ से। सॉरी आ जाता हूँ। इंसान पागल हो, क्या कर रहे हो? कुछ भी नहीं छिंग, मैंने मुंह भी उधर किया था एकदम आपकी तरफ मुड़ गया। सारी चीजें तो मेरे भी आई हैं। सही आप सही कह रहे हैं एकदम, मैंने ऐसे कि एकदम मुंह ऐसे हो गया मेरा, मेरी क्या ये गलती क्या इसमें? बदतमीजी है? नहीं बदतमीजी क्या, दूसरी तरफ मुंह नहीं कर सकते आप। नहीं मैंने उधर ही किया था, लेकिन सीन पता है कि जब भी मैं कोई खूबसूरत लड़की देखूँ ना तो एकदम से मुझे छींका। थप्पड़ मारूंगी मैं मुंह पे। नहीं रुक गई छींक, इसका मतलब आप खूबसूरत नहीं है। ये क्या बदतमीजी है? आप खूबसूरत हो? नहीं मैंने कब बोला, मैं तो हैंडसम हूँ, गंदी खूबसूरत छींके हूँ। मार रहे हो मेरे ऊपर। गंदी नहीं, साफ थूक है मेरी थूक सारी साफ होती है। मैं गुटखा पान गंदे हो। नहीं, मैं मावा गुटखा शुटका नहीं ना खाता, इसलिए मेरी थूक साफ है। मुंह उस तरफ करके नहीं कर सकते। तो मैं वही तो बता रहा हूँ, कॉल नहीं ना इस दफा खांसी की उधर मुंह कर लो। देखिए आंटी बात पता है क्या, मैं थप्पड़ मारना आंटी कहा तो आप हो गए आंटी। आंटी पे भी गुस्सा आता है। नहीं मैं अंकल हो सकता गंदा हूँ इंसान। ये आंटी क्या देखें इतनी गुस्सा ना करें। छींके होती है, इस तरह क्यों होती है गंदी?